पॉपकॉर्न का मशीन है, वो भी स्टेनलेस स्टील से बना हुआ, बिना बिजली के चलेगा, उससे केवल बैटरी से चल जाएगा और गैस से चलेगा। इस मशीन के अंदर आपका अच्छा पॉपकॉर्न वन टाइम के अंदर मेकिंग हो जाता है। एसएस की बनी हुई पॉपकॉर्न मशीन है जो आपको प्रतिदिन आराम से 2 से 2,500 रुपये रोजगार कमा के दे सकती है। जी हाँ फ्रेंड्स, इस मशीन की स्टेनलेस स्टील की सड़ने की 5 साल की आपको गारंटी दी जाती है। प्राइस काफ़ी रिजनेबल है, केवल 18,000 रुपये में प्लस जीएसटी के साथ आपको एक कामयाब क्वालिटी का पॉपकॉर्न मशीन मिल जाता है। तो इस मशीन को खरीदने के लिए डिस्प्ले दिखाए गए नंबर पर आज ही कॉल करें।